फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम मौसम बदलने से जो भी हमें दिक्कतें होती हैं उनके लिए घरेलू नुस्खे देखेंगे। चाहे मौसम ठंड से गर्म चेंज हो या गर्म से ठंड चेंज हो, ये नुस्खे दोनों ही मौसम में काम आएंगे। मौसम बदलने का हमारे शरीर पर बहुत असर पड़ता है, जिसके कारण सर्दी, जुखाम, खांसी जैसी बीमारियां होना स्वाभाविक है। सर्दी, जुखाम, खांसी के हम कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे। इन सब की दवाइयाँ घर पे ही मिल जाती हैं। पहला नुस्खा है 2 लौंग तवे पर भून लें, फिर भुनी हुई लौंग का चूरन बनाकर खा लें। ऐसा करने से खांसी नहीं आएगी। दूसरा नुस्खा है 1 कप गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर पीना है। कम से कम दिन में 2 बार पिएं और ज़रूरत पड़ने पर 3 बार। ये उपाय वो लोग ना करें जिनको शुगर है। तीसरा नुस्खा है पिपरी को भूनकर उसका पाउडर बना लें, फिर शहद में मिलाकर खाएं। इस उपाय से खांसी में तुरंत आराम मिलता है। इस उपाय को वो लोग ना करें जिनको शुगर या डायबिटीज़ हो। चौथा नुस्खा है 1 इंच अदरक का टुकड़ा पीसकर शहद में मिलाकर खाना है। इससे खांसी में आराम मिलता है। इस उपाय को भी ये लोग ना करें जिनको शुगर या डायबिटीज़ हो। अगर गर्दन में ज़्यादा सरसराहट हो रही हो तो गुड़ खाने से आराम मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।